सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप यू ऑल वेर गुड एंड वेल। गाइस अपने बाइक्स तो बहुत देखी होंगे, तरह तरह की होंगे, पावरफुल से पावरफुल बाइक्स देखी होंगे। और आप कितने पावरफुल बाइक्स के बारे में जानते हैं? 600 सीसी, 800 सीसी, 1000 सीसी या 1500 सीसी, यही ना गाइस। बट आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वर्ल्ड्स हाईएस्ट इंजन कैपेसिटी बाइक के बारे में। गाइस क्या आप लोगों को पता है दुनिया की हाईएस्ट इंजन कैपेसिटी बाइक कौन सी है? नहीं ना, मैं बताता हूँ गाइस। यहाँ हम बात कर रहे हैं ट्रिumphrocket 3R के बारे में। गाइस दिस इज द वर्ल्ड्स हाईएस्ट इंजन कैपेसिटी बाइक विद 2500 सीसी इंजन। जी हाँ, ये 2500 सीसी की ट्रिumph की एक ऐसी बाइक है जिसमें एक नॉर्मल कार के इंजन से भी ज़्यादा पावर होते हैं।